अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ सब व्यूवर्स भाई ठीक होंगे। अच्छा भाईजान, आज की वीडियो में आपको दिखा रहे हैं बकरों को अगर लूज मोशन लगे हों तो उन्हें क्या मेडिसिन देनी चाहिए। ये देखें, ये पाउडर का नाम भी आप देख रहे हैं, ठीक है, ये लिखा हुआ है, ये भी है, ठीक है। और नीचे ये उर्दू देख लें इसकी क्या लिखा हुआ है इसमें, ठीक है। और इसमें यह भी मेंशन किया हुआ है कि 40 किलोग्राम के जानवर को 12 ग्राम आप ये पाउडर दे सकते हैं, ठीक है। आपने जो सा 40 किलो की बजाय 30 किलो के जानवर को ये पाउडर देना है। 40 किलो का उन्होंने लिखा हुआ है, बाकी आपने 30 किलो के जानवर को 12 ग्राम मतलब एक साशे देना है। और एक साशे की कीमत मैं आपको बता दूं, 50 रुपये एक साशे की कीमत है। अगर आपका जानवर 60 किलोग्राम का है तो आपने उसे जो है 2 साशे देने हैं, ठीक है। तो अगर 90 का है तो आपने उसे 3 साशे देने हैं। ये मोशन के लिए हैं, बकरों को जो उनसे मोशन हुआ रत वगैरह लग जाती है उसके लिए है। बकरों, छतरों और जो उनसे भैंसों वगैरह के लिए भी यही होता है, ठीक है। ये देखें, ये सारे एनिमल्स में यूज़ हो जाएगा। ऊँट है, घोड़ा है, गाय है, शीप है, ठीक है। और ये मेरा मुंद्रा है, इसे जी लूज मोशन लगे हुए हैं और इसे हम ये पिलाएंगे और आपको पिला के भी दिखाएंगे कि कैसे पिलाते हैं। वीडियो पूरी वॉच करनी है और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपकी तसल्ली के लिए मैं दिखा दूँ कि ये देखें इसे मोशन लगे हुए हैं, ठीक है। तो जो सा मैं इसे पिलाऊँगा तो फिर देखते हैं क्या रिज़ल्ट आता है इसका, अगले दिन बताऊंगा आपको। फ़िलहाल इसे पिलाते हैं। परसों के इसे मोशन लगे हुए हैं, कल मैंने इसे सौंफ का काढ़ा दिया था, उससे कुछ कम हुए हैं। बाकी जो उनसे मज़ीद बेहतरी के लिए ये साशे दे रहा हूँ इसे। तो वीडियो पूरी वॉच करनी है, मैं आगे आपको दिखाता हूँ कि इसे कैसे मिक्स करना है और कैसे करना है। ये देखें व्यूवर्स, आपने 60 सीसी की सिरिंज लेनी है, ठीक है। 60 सीसी की सिरिंज है और इसके अंदर डालेंगे हम ये साशे और पानी। ये देखें जी, ये हमने डाल लिया साशे। साशे बिल्कुल खाली हो चुका, थोड़ा सा कोई भी नहीं है अंदर, ठीक है। तो ये इसके अंदर डाल दिया और ऊपर से हम डालेंगे पानी। असल में अकेला हूँ तो आपको सही दिखा नहीं पा रहा, वीडियो बार बार पॉज कर रहा हूँ। ये देखें, बस जी। और ये कैप ऊपर लगा देंगे और इसे शेक कर लेंगे। 60 सीसी की सिरिंज है, आप छोटी भी ले सकते हैं, बाकी मेरे पास तो ये है थी, मैंने यही लगाई है। छोटी सिरिंज भी ले सकते हैं आप। इसे ज़रा हिला लेना अच्छे तरीके से तो पाउडर हाथ दो और इसे थोड़ा सा बंद कर लें, खुली ना जाए। ये देखें जी, ये अभी हल हो चुका कंप्लीट, ठीक है। अगर चाहें तो थोड़ी देर शेक कर लें अच्छी तरीके से इसे, कि चलें जी अगर कोई रहता भी हो तो वो भी हल हो जाए। मैं अभी बकरा लेके आता मुंद्रा, उसे पिलाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि कैसे पिलाना है और पिलाने का क्या तरीकाकार है। ये लें जी, ये आ गया माशाल्लाह हमारा मुंद्रा और ये पिलाने लगे ऐसे आराम से पिलाना प्यार से। ये देखिए जी, ये देखिए। आप भी इसी तरह अपने जानवर को पिला सकते हैं। आप भी इसी तरह अपने जानवरों को पिला सकते हैं। ये देखें, आराम से पी गया।
कोई ज़बरदस्ती नहीं, कोई कुछ नहीं, आराम से पी रहा है। लास्ट पे लगाई है जी छलांग इसने, इसने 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 छलांग लगाई है जी इसने। हाँ जी ठीक है, अब ठीक हो जाएगा, बुखार भी हुआ हुआ ऐसे, ये भी ख़त्म कर देगा इसमें। ये देखें 2 दिन में इसकी सेहत कितनी कमज़ोर हो गई है माशाल्लाह। ये हड्डी नज़र नहीं थी आती, ये देखें इसे कन्फर्म वाह लगी हुई है। ओके भाईजान, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक लाजमी करें। ओके भाईजान, अल्लाह हाफिज़। वीडियो देखने का शुक्रिया।